तो साइड पे आ चुके हैं और चलिए इधर 4 इंची का पाइप डालना है। इधर तो तोड़ दिए 2 इंची का, इधर देखिए तो और आगे का वीडियो नहीं बनाए, इधर और बना रहे देखिए। इसको तोड़ने के बाद पाइप डालते हैं, उसके बाद अपना टंकी उंकी फिटिंग करके उसके बाद चलते हैं। उसका भी वीडियो दिखाएंगे आगे, बने रहिए।